हेलो दोस्तों, आप सभी सोचते होंगे कूलेंट सिर्फ गाड़ी के जो टेम्परेचर होता है उसको हाई होने से बचाता है, यानी कि टेम्परेचर को नॉर्मल रखता है। परंतु आपको बता दूं दोस्तों, इसके अलावा दो फायदे और होते हैं कूलेंट के। वो क्या होता है कि एक तो होता है जो टेम्परेचर से हाई होने से बचाता है इंजन को, और दूसरा होता है कि दोस्तों अगर गाड़ी अपने किसी बर्फीले एरिया में जाते हैं, जैसे हिमालय वगैरह के अंदर कभी अपने घूमने जाते हैं, तो उसके अंदर क्या होता है कि इतनी ठंड होने के कारण -डिग्री में टेम्परेचर होने के कारण इंजन ऑयल जम जाता है, तो उससे जमने से भी बचाता है कूलेंट। ठीक है दोस्तों। और इसके अलावा तीसरा एक फायदा और होता है। उससे पहले दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। देखो दोस्तों, तीसरा पॉइंट ये होता है कि जो इंजन के अंदर अपने जो पानी घूमता है, जो डिस्टल वाटर घूमता है, तो उसके अंदर क्या होता है कि वाटर बॉडी के अंदर जंग आने का चांस होता है, अपना रेडिएटर में चौंक होने का डर रहता है, तो उसके अंदर भी अपनी कूलेंट ही हेल्प करता है इंजन और रेडिएटर को क्लीन रखने में। ठीक है दोस्तों, आपको पता था तो कमेंट करके बताएं, और नहीं पता था तो भी कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, और ऐसी ही टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियो के लिए आप अपना चैनल मैकटेक को फॉलो करते रहें। थैंक यू।